नमस्कार दोस्तों, कोरोना से बचने के लिए या सर्दी जुकाम से बचने के लिए अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काढ़ा एक महत्वपूर्ण साधन है। और काढ़ा इस समय काफ़ी लोकप्रिय भी हो रहा है। कोरोना जब से फैला हुआ है और ये भी देखा गया है कि काढ़ा पीकर बहुत से लोग कोरोना को जल्दी से ठीक करने में सफल हुए हैं। तो काढ़ा कैसे बनाएं, इसके लिए ये वीडियो में लाया हूँ। इसमें देखिए ये सब सामग्री है। इसमें अब ये अदरक को मैंने छील लिया है और ये अदरक सामान्य मार्केट में आपको मिल जाएगा। ये तुलसी के पत्ते हैं। तुलसी के पत्ते तो प्रायः सभी जगह मिल जाते हैं आपको। यदि नहीं भी हों तो आप इसके बीज लेकर आप अपने घर में लगा सकते हैं। ये काली मिर्च को मैंने बारीक पीसी हुई काली मिर्च ले लिया है। और इस प्लेट में देखिए ये मुलेठी है। मुलेठी भी प्रायः सभी जगह मिल जाती है। और ये गुड़ है और ये गिलोय है। गिलोय पतला से लेके मोटे तक होता है। ये मोटा वाला गिलोय देख लीजिए आप लोग। गिलोय के पौधे प्रायः नीम के पेड़ पर आपको चढ़े हुए मिल सकते हैं। कहीं पे भी नीम का पेड़ हो, यदि उस पर जड़ की तरह यदि लटका हुआ कुछ दिखे तो समझिए आप गिलोय है। आप उसकी पहचान के लिए वीडियो देख सकते हैं। और ये अब काढ़ा बनाने की प्रोसेस में स्टार्ट करने जा रहा हूँ। देखिए ये अदरक को बारीक यहाँ पर पीसना होगा, कूटना होगा इस उपकरण से। और ये गर्म पानी खोलता है और इसमें तुलसी का पत्ता मैंने डाल दिया, काली मिर्च भी डाल दी है। और उसके बाद अदरक को इस तरह से एकदम पीस लें। ये देखिए एकदम काफ़ी 1-2 मिनट इसको इसी तरह से करना है। देखिए ये अदरक को ऐसे इसमें आप डाल लीजिए। इसके बाद अब ये मुलेठी है। मुलेठी को ये हमने डाल दिया है इसमें कूटने के लिए। और ये गिलोय को ऐसे चाकू से काट लें। पहले चाकू से 4 भाग में काट लें। और ये आपका पतला मोटा गिलोय कई प्रकार का होता है, इसको भी आप डाल लेते हैं इसमें। यदि पतला ही वाला ही है तो उसको आप लोग ऐसे ही डाल सकते हैं। और उसको भी उसी जैसे हमने अदरक को किया है वैसे ही इसको भी करना है। देखिए इसमें ये अदरक तो पूरी तरह से बारीक हो जाता है, लेकिन ये इसमें गिलोय में देखिए ऐसा हो सकता है। और ये इसको ऐसे ही डालना पड़ेगा। देखिए इसको हमने ऐसे ही डाल दिया। और अब गैस को फुल पर करके छोड़ देते हैं, क्योंकि इसको ज़्यादा देर तक खौलाना पड़ेगा। करीब 20% इसका जब पानी उड़ जाए। और सबसे लास्ट में ये जो हमारा गुड़ है इसको भी हम इसमें डाल देते हैं। अब इसको हम खौलने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए दोस्तों ये अब हमारा काफ़ी खौलने लगा है और ये काफ़ी उपयोगी है। इसको थोड़ी देर तक खौलने देते हैं। काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक है, इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा इसको कहा जाएगा। प्राय सभी लोग ले सकते हैं, विद्यार्थी से लेकर छोटे बच्चे बड़े सबके लिए यह काफ़ी लाभप्रद है, इस खासकर कोरोना काल में। देखिए दोस्तों ये काढ़ा ये हमारा बन के तैयार है। अब इसको आराम से आप लोग पी सकते हैं। बहुत ही गुणकारी है, लाभप्रद है। इसको पीने से सभी प्रकार के बीमारी नहीं आएंगी आपके पास। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल जरूर अवश्य सब्सक्राइब करें।